फायदा यार, आपको घास ज़्यादा आएगा, आपको फायदा और क्या, घास ज़्यादा है, यहाँ सर्विस करेंगे लोग आपको, ये भी काम हो रहा है। तो जी ज़रा ये बात सारी जब मर्जी आप इसको कर लें, आप काट करके यहाँ पर बनवा लो, निकाल देना होगा ना। और ये यहाँ पे इसको रन कर रहे हैं, थोड़ी भेज देना थोड़ी चीज़ें। मिनट का बाद वाटर कूलिंग है, कहना चाहिए बेहतरीन कर रहा है।